टैप लीकिंग यानी कि नल के अंदर पानी टपकना या उसके अंदर से लीकेज होना पानी, ये प्रॉब्लम अक्सर हमारे बाथरूम में, किचन में, घरों में जो नल हैं उसके अंदर ये बनी रहती है समस्या। इन घरों में आजकल जो है ये हाफ वे फॉसेट यानी कि इसको इंग्लिश में बोलते हैं, या फेसर, ये बॉडी के अंदर होते हैं और ये ख़राब हो जाते हैं। अब अक्सर क्या होता है कि जब हम प्लम्बर को बुलाते हैं तो ये फैसेट आपके चेंज करते हैं, फेसर को नया रिप्लेस कर देते हैं, और ये 60 टू 80 रुपीज़ के बीच की रेंज होती है इसकी कॉस्ट की, प्लस प्लम्बिंग की फीस। तो आज मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यह फॉसेट को आप घर पे कैसे जो है रिप्लेस कर सकते हैं, या इसको रिपेयर भी किया जा सकता है। तो ये कैसे रिपेयर कर सकते हैं आप घर पे, देखिए मैं आपको आज इसको पूरा खोल के दिखाऊंगा कि अंदर इसके अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं और कैसे हम इसको रिपेयर कर सकते हैं लीकेज अपने टैप की। तो नया रिप्लेस ना करके हम इसी को रिपेयर करेंगे वेरी इजी वे एट होम। तो देखिए इसके अंदर बॉडी के अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर सेरेमिक की दो पार्ट्स होते हैं। एक ऊपर मूवेबल टाइप की है, जो टैप जब हम ऑन ऑफ करते हैं तो वो मूव करता है, और उसके साथ में ये ओपनिंग क्लोजिंग होता है। तो ये सबसे पहले हम इस पार्ट को डिसमेंटल करेंगे और इसके पार्ट के अंदर, बॉडी के अंदर क्या क्या है पार्ट्स हैं उनकी जानकारी लेंगे, और इसको हम फिर रिपेयर करके अपने टैप में लगाएंगे। तो आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। सबसे पहले ये मैंने वॉशर निकाल दिया है, रबड़ वॉशर, और ये गैसकेट होती है, एक रबड़ गैसकेट जिसके ओपनिंग पे लगी रहती है। इसको स्क्रू ड्राइवर से हमने जो है बाहर कर देंगे, निकाल देंगे। इसको केयरफुली निकालिएगा जिससे ये कट ना जाए रबड़ गैसकेट। तो देखेंगे यहाँ पे दो ओपनिंग बनी गई हैं, और इस बॉडी के नीचे से पानी जाता है इन ओपनिंग में, और साइड से आप देखेंगे जो साइड से होल हैं, इन साइड के होल से ये पानी जो है हमारे टैप में आउटसाइड आउटलेट आता है पानी। तो ये सेरेमिक बॉडी हैं दोनों, एक ऊपर बनी हुई है जो मूवेबल है और एक फिक्स बॉडी है। तो अक्सर क्या है कि जो मैंने अभी आपकी रबड़ गैसकेट निकाली है, और ये जो मूवेबल और फिक्स सेरेमिक बॉडीज़ हैं, क्योंकि ये ऑलवेज एक्शन में रहती हैं तो उनके बीच में प्ले आ जाता है, और इस प्ले की वजह से ही यहाँ से वाटर जो है आपका लीक करना शुरू कर देता है। तो ये सर्क्लिप है, टॉप में इसकी लगी रहती है नल में, देखेंगे जैसे सर्क्लिप को स्क्रू ड्राइवर से निकाल दिया गया है। अब हम इस बॉडी, ये टैप के टॉप पार्ट को हम इस बॉडी से हमने अलग किया, निकाला है, और ये पार्ट्स हैं सेरेमिक पार्ट्स देख रहे हैं, और ये इस पार्ट्स के साथ सरफेस के साथ में ये रबिंग करते हैं, इस टाइप से बैंटिंग होता है, और इसके बीच में क्लियरेंस आ जाता है, और ये डायमीटर में आपका डायमेट्रिक जो क्लियरेंस होता है उस वजह से ये एक इसकी पर्टिकुलर लेंथ होती है। उस लीकेज को उसको ख़त्म करने के लिए ये बॉडी है आपकी, जो ब्रास की बॉडी है, तो ये डायामीटर और सेरेमिक जो ये आपके सेरेमिक बॉडी हैं आपका, इनके बीच में एक ओवेलिटी आ जाती है और इस प्ले होता है। तो सबसे पहले तो ये इसके अंदर जो स्केलिंग जमा हो जाता है, गंदगी आ जाती है इस बॉडी के अंदर, इसको हम क्लीन कर लेंगे इसको, क्योंकि स्केलिंग की वजह से भी क्या होता है कि बीच बीच में जो पार्टिकल होते हैं स्केल के, वहाँ से भी वाटर जो है लीक करना शुरू कर देता है। तो इसको बॉडी को हम क्लीन कर लें। ये वॉशर वाला एरिया है जितना भी, और ग्रूव वाले एरिया हैं, इनको हम क्लीन कर दें प्रॉपर तरीके से। इस असेंबली को एमरी पेपर लेकर के या स्क्रू ड्राइवर के शार्प पेजेस के साथ इसको जो है प्रॉपर जो है स्केलिंग को जो है आप जो है रिमूव कर लीजिएगा। ये मैं एक मेथड बता रहा हूँ, इसको आप प्रॉपर तरीके से एमरी पेपर, सैंड पेपर से आप प्रॉपर क्लीन करें, जिससे कि यहाँ पे कोई भी ये डस्ट पार्टिकल्स टाइप का ना रहे, स्केलिंग ना रहे इसके अंदर, पानी के अंदर।
बॉडी को भी हम अंदर एम्बरी पेपर डाल के थोड़ा सा क्लीन कर देंगे, जिससे ये हमारी बॉडी जो है क्लीन हो जाए। तो इस टाइप से ये असेंबली होती है। इसके साथ में ये बैठा ग्रुप इसके अंदर से अंदर फिट हो जाता है। जब हम ऊपर से टैप के नॉब को ऑन ऑफ करते हैं तो ये इसके अंदर रोटेट करता है बॉडी में से, इसमें से पानी आप देख रहे हैं 2 ओपनिंग हैं इसके बॉडी के अंदर से, इसमें से पानी जो है आपकी सप्लाई होती है। तो अब हम इसको फिट करेंगे क्लीन करने के बाद। और इसकी जो टॉप वाली बॉडी है जो मूव करती है उसको एज इट हम फिट कर देंगे। उसके अंदर हम कुछ थोड़ा क्लीन करने के बाद में सर्क्लिप लगा देंगे प्रॉपर उसकी पोजीशन पे। ये पार्ट आपका फिक्स हो गया है। अब ये जो बॉटम वाला पार्ट है इसके ऊपर मैंने एल्युमिनियम फॉइल जो है थोड़ा सा 1 लेयर ऑफ एल्युमिनियम फॉइल आपका जो है इस पर रैप कर दिया है, जिससे इसका डायमीटर जो है थोड़ा सा इंक्रीज कर जाएगा। यानी कि जो बॉडी के साथ ब्रास बॉडी और इसके बीच में जो क्लियरेंस है वो फिनिश हो जाएगा। और इसको हम ग्रुप को मैच करके इसके अंदर इंसर्ट कर देंगे, बॉडी के अंदर प्रॉपर तरीके से बिठा देंगे। और एल्युमिनियम फॉइल्स जहाँ जहाँ इसकी ओपनिंग के पास है उसको जो है वहाँ से हटा देंगे, क्लीन कर देंगे वहाँ से, जिससे इसकी ओपनिंग जो है खुली रहे। जहाँ से पानी अंदर जाएगा टैप के अंदर वो ओपनिंग जो है क्लोज नहीं होना चाहिए, वो ओपन रहनी चाहिए। वहाँ से एल्युमिनियम फॉइल को जो है सम शार्प स्क्रू ड्राइवर और समथिंग उससे जो है मदद कर उसके हेल्प से, और इसको एल्युमिनियम फॉइल को जहाँ एक्स्ट्रा है वहाँ उसको दबा करके प्रेस करके अच्छी तरीके से सेटिंग करके बिठा देना है, जिससे कि कहीं भी जो है फॉल ना हो, ये ओपनिंग जो है क्लोज ना हो। और इसके बाद हम ये जो रबर गैस्केट है जो हमने इसमें से निकाली थी इसके अंदर जो है प्रेस करके बिठा देंगे। तो ये जो है अब इसके अंदर एल्युमिनियम फॉइल लगा देने से कि जो क्लियरेंस था इनके बीच का लेंथ या जो डायमीटर वो थोड़ा सा इम्प्रूव हो जाता है और प्ले ख़त्म हो जाता है। अब हम इसको बिठा दिया है और इसको थोड़ा सा प्रेस करके टैप करके हल्का सा इसकी फंक्शनिंग चेक कर लेंगे, कहीं फंस तो नहीं रहा है एल्युमिनियम फॉइल की वजह से। और उस ओपनिंग को क्लीन करके इसको हम दोबारा से इसमें फिट कर दिया अपने टैप में बॉडी के अंदर, और इसकी असेंबली कर देंगे जिस हिसाब से हमने जहाँ से निकाला था। ये टाइट करने के बाद में जहाँ से हमने ओपनिंग नीचे पानी की इनलेट हमने बंद किया था उसको ऑन कर देंगे। और फिर इसको आप चेक कर लेते हैं कि हमारा जो है फॉसेट जो है प्रेशर प्रॉब्लम जो है सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। तो देखिए अभी पानी लीक नहीं कर रहा है, मेरा प्रॉपर फंक्शन कर रहा है। बंद करने पे जो है कोई लीकेज नहीं है इसके अंदर, पानी के अंदर टैप के अंदर। यानी कि जो मेरा मेथड था हमारा वो सक्सेस रहा और हमने जो है सही से रिपेयर कर लिया इसको।